हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। CCRAS केंद्रीय आयुर्वेदीय विज्ञान अनुसंधान परिषद की तरफ से जो आपका देख सकते हैं, सेंट्रल काउंसिल फॉर रिसर्च इन आयुर्वेदिक साइंस की तरफ से जो आपकी वेरियस काइंड ऑफ पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट मांगा गया था। LDC UDC आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरिट लिस्ट LDC UDC और कट ऑफ मार्क्स फॉर टाइपिंग टेस्ट LDC UDC आपका मेरिट लिस्ट डाल दिया गया है, कट ऑफ डाल दिया गया है, टाइपिंग टेस्ट का डाल दिया है। तो देखिए, प्रोविजनल लिस्ट भी डाल दी गई है। कैंडिडेट जो शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए, आपका जो यहाँ पर एग्जामिनेशन जो हेल्ड हुआ था, एक सेकंड, प्रोविजनल लिस्ट ऑफ कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड फॉर द टाइपिंग टेस्ट ऑन द बेसिस ऑफ रिटन एग्जाम जो हुआ था 1 अगस्त 2021 को, और ये जो हुआ था आपका ये भी है, ये LDC की है। एक सेकंड, ये कट ऑफ मार्क्स है LDC के, सॉरी, ये मेरिट लिस्ट UDC की है, ये मेरिट लिस्ट LDC की है। तो अगर मैं ये वाला लिंक यहाँ से ओपन करूँगी तो मेरे पास देखते हैं कैसा ये क्या आएगा। एक बार पढ़ लेते हैं इसको। यहाँ पे देखिए भाई, रोल नंबर डाला है, प्रोविजनल लिस्ट है कैंडिडेट की जो शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। रिटन एग्जाम हुआ था आपका 1 तारीख को, और रिटन एग्जाम का रिजल्ट आने के बाद जो टाइपिंग टेस्ट होना है वो देख लीजिए। रोल नंबर, कैटेगरी और टाइप ऑफ डिसेबिलिटी नहीं है, EWS नहीं, एक्स सर्विसमैन, गवर्नमेंट एज रिलैक्सेशन। तो यहाँ पर 14 पेज का ये PDF है, और जो कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं भाई टाइपिंग के लिए, उन्हीं लोगों का रोल नंबर यहाँ पे डाला गया है। अब हम बैक जाते हैं एक बार, और यहाँ से हम खोलते हैं एक बार, यहाँ पे हम खोलते हैं, एक सेकंड कहाँ गया, मेरिट लिस्ट एक बार UDC की खोल लेते हैं, ठीक है। मेरिट लिस्ट एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पे। ये देखिए, लेकिन इन्होंने मार्क्स नहीं दिए हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे कितने पेज का PDF है, 845 का है भाई, बहुत लंबा PDF है। प्लीज़ गाइज आप चेक कर लीजिएगा, प्लीज़ प्लीज़। और ये आप देख सकते हैं यहाँ चारों लिंक अभी के हैं, ठीक है। और ये पहले वाले लिंक हैं। तो यहाँ पर जो न्यू लिंक है ना, वो ये वाले हैं, ये वाले कट ऑफ मार्क्स टाइपिंग टेस्ट LDC के लिए। टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे मिलेंगे आई थिंक, कट ऑफ मार्क्स LDC वालों के, एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पे भी। हाँ, ये देखिए, LDC की यहाँ पे बात करें, UR की 86 गई है, OBC 84, SC 80, ST 74, EWS 84 गई है, मतलब OBC के सेम। एक्स सर्विसमैन 60, और ये बाकी डिसेबल्ड पर्सन है, आप देख सकते हैं भाई 77, 49, 69 और 42। ये कुछ आपका कट ऑफ का क्राइटेरिया रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइज। और बाकी UDC की चेक करें, मेरिट लिस्ट UDC की भी है, एक बार आप चेक कर लेना प्लीज़। चलो मैं कर ही देती हूँ यहाँ पे कैंसिल। मेरिट लिस्ट ऑफ द, अच्छा, प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है सेलेक्टेड कैंडिडेट की, ठीक है। ये है मेरिट लिस्ट यहाँ पे, ये वाली, एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पे भी अगर दिखाई देगा तो। मेरिट लिस्ट नहीं, यहाँ पे नहीं है, एक बार प्लीज़ आप चेक कर लीजिएगा, मैं कंफ्यूज हो गई हूँ। तो 1838 पेज है। ऑल ऑफ यू गाइज जो भी यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं, कॉन्ग्रेचुलेशन एंड all the best for your exam. So please keep going, and if you like this video, please like it and share it to others also, and please subscribe my channel. I need your support, and thank you so much. Thank you for watching.